Good morning, students. This is Shalu Mohan from GCW Hisar. Today we are going to discuss our new poem, The Little Black Boy, which was written by William Blake, who was born in 1757 and died in 1827. He was a mystic and romantic poet. Actually, this poem, The Little Black Boy, was a collection of from his poem Songs of Innocence, which was published in 1789. And this poem, The Little Black Boy, is a famous poem of Blake. The poet gives a great message of universal love and brotherhood in it. He says that all human beings are equal to God. Both black and whites are equals in the eyes of God. The poem divided in three parts. In first stanza, poet shows a little black boy suffering from color discrimination and his disappointment. In the next four stanzas, the poet consoles her son. The poet, through the mother of little black boy, the mother consoles her son. The color of skin is just like a cloud. It will vanish very soon. The last two stanzas of the poem present the enlightened awareness of Black Boy. He finally realizes, though his color is black, he is not inferior to anyone. So, actually, this poem, The Little Black Boy, is based on slavery and racist mainly. So, shall we start the poem? My mother bore me in the southern wild, and I am black, but oh, my soul is white, white as an angel in the English child, but I am black as if bereft of light. अब ये पोएम राइटर ने पोइट ने उस छोटे से बच्चे के माध्यम से वो उसकी फीलिंग्स बता रहे हैं और फर्स्ट पर्सन इसमें वो लिटिल ब्लैक बॉय है। वो कहता है कि मेरी माँ बोर मतलब जन्म दिया है, मेरी माँ ने मुझे जन्म दिया है सदर्न वाइल्ड साउथ अफ्रीका के जंगलों में, एंड आई एम ब्लैक, इसीलिए मैं ब्लैक हूँ, बट ओ माई सोल इज़ वाइट, लेकिन मेरी आत्मा है जो वो एक फरिश्ते के समान सफ़ेद है। वाइट एज एन एंजल इन द इंग्लिश चाइल्ड, जैसे एक गोरे बच्चे की इंग्लिश चाइल्ड के अंदर वो बाहर से भी सुंदर है और उसकी आत्मा भी सुंदर है, ऐसे ही मैं बाहर से चाहे ब्लैक हूँ लेकिन मेरी आत्मा जो है वो एक फरिश्ते के समान है, जैसे एक अंग्रेज बच्चे की होती है, इंग्लिश बच्चे की होती है। बट आई एम ब्लैक एज इफ ब्रेवर्ड ऑफ लाइट, लेकिन मैं काला हूँ जो भगवान के उस प्रकाश लाइट से ब्रेवर्ड वंचित रह गया है। वो बच्चा बोलता है, चाइल्ड सेज दैट गॉड हैज़ डिप्राइव्ड हिम फ्रॉम हिज ब्लेसिंग्स फॉर बीइंग वाइट, सो ही फील्स हिमसेल्फ इन्फीरियर टू द वाइट बॉय। यही फर्स्ट स्टेंजा में ही उस छोटे से बच्चे के अंदर इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स आ गया है कि वो काला है और इंग्लिश बच्चा जो है वो सफ़ेद है। क्यों? क्योंकि भगवान ने जो प्रकाश और उसको ब्लेसिंग्स दी है वो सिर्फ सफ़ेद बच्चे को दी है, इसलिए वो सफ़ेद है, मैं काला रह गया हूँ, इसलिए मुझे वो ब्लेसिंग से वंचित रखा गया है। My mother taught me underneath a tree, and sitting down before the heat of day, she took me on her lap and kissed me, and pointing to the east began to say. अब यहाँ पर उस लिटिल ब्लैक बॉय की मदर उसे कंसोल करती है। क्या कहती है? एक छायादार पेड़ के नीचे बिठाती है उसे भरी धूप के अंदर, और छायादार वृक्ष के नीचे अपने गोदियों में उसको बिठाकर प्यार से बोलना शुरू करती है, पॉइंटिंग करती है, किसी की तरफ इशारा करते हुए माँ अपने बच्चे को बोल रही है। मदर ट्राइज टू कंसोल हर सन in any possible way to understand. Look on the rising sun. There God does live,
and gives his light and gives his heat away, and flowers and trees and beasts and men receive comfort in the morning, joy in the noonday. अब माँ अपने बच्चे को समझा रही है किसी भी तरीके से। वो बोलती है इशारा करते हुए, वो देखो ऊपर आकाश में जहाँ से सूरज निकलता है वहीं गॉड का भी स्थान है, वहाँ पर भगवान भी रहते होते हैं। एंड ही गिव्स हिज लाइट, और वो अपना प्रकाश, अपनी हीट बिखेर रहे हैं समान, एक समान सबके ऊपर, चाहे उनमें फ्लावर्स हो, ट्रीज हो, बीस्ट हो, जंगली जानवर हो, एंड मैन, आदमी हो, सब रिसीव पा रहे हैं वो एनर्जी, वो हीट। कंफर्ट इन मॉर्निंग, जॉय इन द नून डे, और आराम पा रहे हैं सुबह के समय में, और खुशी आनंद पा रहे हैं दोपहर के समय में। अब माँ अपने बच्चे को समझा रही है कि भगवान ने कोई भेदभाव नहीं रखा है। वो प्रकाश और वो एनर्जी और वो हीट सूरज के माध्यम से सभी के ऊपर समानांतर प्रकाश और वो एनर्जी बखेर रहे हैं, चाहे वो फूल हो, पशु पक्षी हो, जंगली जानवर हो, या वृक्ष पहाड़ हो, या आदमी ही क्यों ना हो, वो समान अपनी एनर्जी पा रहे हैं, जिसकी वजह से वो दिन में आराम से उठते हैं और दोपहर में काम करते हैं, आनंद पाते हैं। She says God gives his light and energy to everyone, every object of this universe. God gives his love equal to all. Next stanza. And we are put on earth a little space that we may learn to bear the beams of love. And these black bodies and this sunburnt face is but a cloud and like a shady grove. अब वो अपने बेटे को और समझाती है और कहती है, हमारे पास तो वी आर पुट ऑन अर्थ, हमें धरती पर चाहे बेशक अ लिटिल स्पेस, थोड़ी सी जगह मिली हो, दैट वी मे लर्न टू बियर द बीम्स ऑफ लव, लेकिन फिर भी हमारी आत्मा ने बियर प्राप्त कर लिया है द बीम्स ऑफ लव, वो भगवान की भेजी गई किरणों के माध्यम से उस प्यार को, वी मे लर्न, हमने सीख लिया है, प्राप्त करना द बीम्स ऑफ लव, भगवान की भेजी गई किरणों के द्वारा उस प्यार को ग्रहण करना हमने सीख लिया है। एंड दीज ब्लैक बॉडीज एंड दिस सनबर्न फेस, और ये हमारे जो हमारा काला शरीर है, एंड दिस सनबर्न फेस, और हम जैसे धूप में जले हुए के समान काले दिखते हैं फेस से, इस बट अ क्लाउड, ये कुछ भी नहीं है, ये सिर्फ वो बादल छा गए हैं हमारे आगे, जिसकी वजह से हम सफ़ेद नहीं दिखते, हम काले दिखते हैं। एंड लाइक अ शेडी ग्रोव, और ऐसा है जैसे छायादार वृक्षों का झुंड आ गया है और हमारे ऊपर छाया कर दी है, जिसकी वजह से प्रकाश हमारी तक नहीं पहुंच पा रहा, इसलिए हम चमक नहीं रहे हैं। तो माँ समझा रही है अपने बेटे को, ये कुछ भी नहीं है, भगवान जो हमारे ऊपर प्रकाश फैला रहे हैं वो तो समान ही है, और हमने फिर भी इस धरती पर छोटे से ही जगह में हमारी आत्मा ने वो भगवान का प्यार जो फैला हुआ है वो हासिल करना सीख लिया है। बेशक हम काले हैं, बेशक हमारा धूप में जले हुए फेस की तरह रंग काला पड़ चुका है, लेकिन ऐसा भी तो समझ लेना चाहिए कि हमारे ऊपर अभी सिर्फ बादल छाए हुए हैं, इसीलिए हमारा रंग ऐसा दिखता है, या फिर हम अभी वृक्षों के छाया में बैठे हुए हैं, इसकी वजह से हमारा रंग काला दिख रहा है, लेकिन ऐसा है नहीं। इन दीज लाइन्स पोइट वॉन्ट्स टू say God's rays of kindness will discriminate the difference between the black and the white people. Next, for when our soul have learned the heat to bear, the cloud will vanish. We shall hear his voice saying, come out from the grove, my love and care, and round my golden tent like lamps. Joy, rejoice. यहाँ पर माँ अपने बेटे को समझा रही है, क्या पता
For when our souls have learned the heat of beer, जब हमारी आत्मा भी उस हीट को, भगवान के दिए गए प्रकाश को, उस हीट को सहन करना सीख जाएगी, द क्लाउड्स विल वैनिश, और जब हमारे ऊपर से वो बादल भी हट जाएंगे, गायब हो जाएंगे, वी शैल हियर हिज वॉइस, तब हम भगवान की आवाज़ सुन पाएंगे और वो हमसे क्या कहेंगे, सेइंग कम आउट फ्रॉम द ग्रोव माई लव, बाहर आ जाओ इन वृक्षों के समूह से, उन छायादार शेडी ग्रोव से, मेरे प्यारे बच्चों, एंड राउंड माई गोल्डन टेंट, और मेरे आसपास, उस गोल्डन टेंट के आसपास, लाइक लैम्स रिजॉय, जैसे एक बकरी का बच्चा मेमना खुशी से टेंट के चारों ओर खेलता है, खुश होता है, ऐसा ही तुम भी मेरे आसपास ऐसे ही खेलो। पोइट कहना चाहता है, दे विल हियर द वॉइस ऑफ गॉड कॉलिंग देम टू हिज शेडी प्लेस, फ्रॉम दिस प्लेस he will cast his love and care equally to both the black and the white boys. Next, thus did my mother say and kissed me, and thus I say to little English boy, when I from black and he from white cloud free, and round the tent of gold like lambs we joy. अब जैसे ही मेरी मदर ने मुझे समझाया और मुझे प्यार किया, और वैसे ही मैं समझ गया, और अब इंग्लिश बॉय को मैं ये कहूँगा, व्हेन आई फ्रॉम ब्लैक, जब मैं उस बादलों की छाया से, उस शेडी ग्रोव से वापस आऊँगा, और तुम अपने वाइट बादलों से फ्री हो जाओगे, जब हम दोनों ही इस अपने काले और सफ़ेद बादलों की छाया से स्वतंत्र हो जाएंगे, फ्री हो जाएंगे, एंड राउंड, तब हम टेंट ऑफ गॉड, राउंड द टेंट ऑफ गॉड, गॉड्स वर्ल्ड, यहाँ पर बोला है टेंट ऑफ गॉड मतलब हेवन में, गॉड के जगह पे, वहाँ हम लैम की तरह खुशी खुशी, मेमने की तरह एक साथ मिलकर खुशी से खेला करेंगे. Black boy is satisfied with the consolation of his mother. He tells the English boy that when he will be free from their black and clouds, they will enjoy together in heaven. यहाँ पर ब्लैक बॉय अपनी माँ के कंसोलेशन से समझ चुका है, और ये समझ चुका है कि ये सिर्फ हमारी मिथ्या ही है, और जब हम अपने ही इस बनाए गए काले बादलों से निकल जाएंगे, तब हम एक साथ मिलकर खेला करेंगे. नेक्स्ट, आई विल शेड हिम फ्रॉम द हीट टिल ही कैन बियर टू लीन इन जॉय अपॉन आवर फादर्स नी, एंड देन आई stand and stroke his silver hair and be like him and he will then love me. यहाँ पर वो बच्चा बोलता है, जब I'll shade him from the heat of, जब हम भगवान के पास चले जाएंगे, तब मैं उस वाइट बच्चे को, उस इंग्लिश चाइल्ड को शेड, छाया करूँगा, फ्रॉम द हीट टिल ही कैन बियर, और उस प्रकाश से, उस हीट से जब वो सहन नहीं कर पाएगा, तब मैं उसको बचाऊंगा अपनी छाया देकर, टू लीन इंजॉय, और उसे झुकना सिखाऊंगा खुशी से, इंजॉय, अपॉन आर फादर्स नी, और भगवान के चरणों में, इन फ्रंट ऑफ गॉड, भगवान के चरणों में खुशी से उसको झुकना भी सिखाऊंगा. एंड देन आई स्टैंड एंड स्ट्रोक हिज सिल्वर हेयर, और जब मैं उसको साथ में, उसके साथ खड़े रहना और स्ट्रोक सहलाऊंगा उसके सिल्वर चमकते बालों को, एंड बी लाइक हिम, और मैं तब एक इंग्लिश चाइल्ड की तरह आत्मा से भी और शरीर से भी सुंदर और फरिश्ते के समान वाइट हो जाऊंगा. एंड ही विल देन लव मी, और शायद जब वो इंग्लिश चाइल्ड मुझे भी प्यार करना सीख जाएगा, जब मैं उसकी लव एंड केयर के साथ उसकी देखभाल करूँगा. पॉइंट डिस्क्राइब द heightened awareness of the black boy. He says that in heaven he will save the white boy from heat. He will learn to lean with joy before gods. He is who is our father. In this way he will become like the white boy and he will start loving him. यहाँ पर वो लिटिल ब्लैक बॉय को समझ आ चुका है
कि ये डिस्क्रिमिनेशन हमने अपने मन में बनाया हुआ है, और जब मैं उस सफ़ेद बच्चे को भी बहुत प्यार से और उसकी देखभाल के साथ उसको रखूँगा तो वो नेचुरली उसे भी हमसे प्यार हो जाएगा। दाओ एंड में हम कह सकते हैं द पोएम develops a deep idea through the simple story of a black boy and how the English boy will love him for getting the difference of color and race. I hope you will understand basic nature of a poem. Thank you.